up everybody, it's your boy Danish Zehen back at it again with a new video, baby. Hey, what's up, Mr. Ji? Alright, so hey guys, what up everybody, it's your boy Danish Zehen back at it again with a new video, baby. Alright, so hey guys, what up everybody, it's your boy Danish Zehen back at it again with a new video, baby. Alright, so hey guys, what up everybody, it's your boy Danish Zehen back at it again with a new vlog, baby. So he Alright, so hey guys, what's up everybody, welcome back to another vlog. And जैसे कि आप लोगों ने guys देखा होगा, यहाँ पे जो वीडियो का टाइटल है that is restoration of पॉम पॉम बिल्लो, राइट। जैसे कि आप लोगों ने सुना है, हम लोग पॉम पॉम बिल्लो को रिस्टोर कर रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा पुरानी हो चुकी थी। आई मीन उसका स्ट्रक्चर, उसकी बॉडी बहुत हद तक डैमेज हो चुकी थी गाइस। एंड ये स्टोरी डालने के बाद जब मैंने इंस्टाग्राम पे ये स्टोरी डाली कि हम लोग पॉम पॉम बिल्लो को रिस्टोर कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मुझे टेक्स्ट किया, डीएम किए एंड लोगों ने बोला कि भाई आप उसको रिस्टोर मत करो। मगर इसमें कुछ लोग ऐसे भी थे जिन लोगों ने मुझे बोला कि भाई आपने इतने पैसे कहाँ से लाए, आई मीन आप इतने टाइम से रिस्टोर कर रहे हो गाड़ी को, तो आप कैसे रिस्टोर कर रहे हो। तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को एक बात बता दूं कि एट प्रेजेंट, इससे पहले मैं एक जॉब करता था सऊदी में, बट एट प्रेजेंट मैं इंडिया में हूँ एंड यहाँ पे मैं टोटली फोकस्ड हूँ ऑन सोशल मीडिया एंड दानिश की जो भी अधूरी चीज़ें छूट गई थी उनको पूरा करने में। सो यहाँ पे हम लोग एट प्रेजेंट काफ़ी सारी चीज़ें कर रहे हैं, एज एन प्रमोशन, इवेंट्स एंड भी बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा मैं कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे ट्रेड करता हूँ, जैसे कि मैंने आप लोगों को इससे पहले भी काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म्स के बारे में बताया था। सो एट प्रेजेंट मैं आज आप लोगों को एक छोटा सा ब्रीफ दे देता हूँ उन लोगों के लिए जिन लोगों ने मुझे पूछा था इंस्टाग्राम पे कि भाई आप पैसे कैसे कमाते हो। तो गाइज मैं आप लोगों को बता दूँ, बहुत ईजी वे में आप लोग एक ऐप डाउनलोड कर सकते हो, दैट इज़ बिनोमो। ओके, बिनोमो एक ऐसा ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जो कि आपको बहुत इजी वे में काफ़ी हद तक आपको अच्छे पैसे कमा कर दे सकता है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, ऊपर आप लोगों को एक ग्राफ दिखेगा, ओके, एंड जिसमें ये ग्राफ बार है ब्लू कलर का जो कि ऊपर नीचे कर रहा है। अभी 49 सेकेंड्स है मेरे पास, 47, 46, 45 ये टाइम गिरता जाएगा एंड मुझे दो लाइन दिख रही होगी आप लोगों को, एक ब्लू है एक रेड है। सो ये ब्लू लाइन क्रॉस होने से पहले हम लोगों को प्रिडिक्ट करना है कि ये ग्राफ नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा। सो लेट्स प्रिडिक्ट, और हम लोगों ने प्रिडिक्ट किया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, मैं इन्वेस्टमेंट में जाऊँगा, यहाँ पे मैं 7000 का मेरा इन्वेस्टमेंट है, मेरा रियल अकाउंट में भी बैलेंस है 27,819 और मेरे पास 22 सेकेंड है, इसमें मुझे अब इन्वेस्ट करना है। तो मैंने प्रेडिक्ट किया है कि ये मेरे हिसाब से ऊपर ट्रेड करेगा। सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट कि ये ऊपर ट्रेड करेगा या नीचे ट्रेड करेगा, देखते हैं। सो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, इट्स गुड, इट्स ट्रेडिंग अप, हायर जा रहा है गाइस, एंड आई होप कि ये रेड लाइन क्रॉस होने तक ये ऊपर ही रहे, फिंगर्स क्रॉस। एंड जैसे कि आप लोग देख सकते हो, बहुत इजी वे में आप लोग यहाँ पे पैसे कमा सकते हो, बहुत ही इजी वे में। मतलब आप घर बैठे बैठे, आप काम करते हुए, आप ऑफिस में, आप अपने फैमिली के साथ ड्राइव करते हुए या कहीं पे भी आप इसको ट्रेड करके बहुत इजी वे में पैसे अर्न कर सकते हो। जैसे कि आप लोग देख रहे हो, कुछ टाइम के लिए नीचे चला गया था एंड डन। सो गाइस, जैसे आप लोगों ने देखा, हम लोगों ने 12,810 रुपए कमाए। सो इट्स वेरी इजी कि बहुत इजी वे में आप लोग अर्न कर सकते हो एंड आप लोग खुशी मेरे चेहरे पे देख सकते हो कि मैंने कैसे 12,810 रुपए कमाए एंड इट्स रियली वेरी इजी। इस ऐप से मैंने रियली बहुत अच्छे पैसे कमाए एंड थैंक यू वेरी मच बिनोमो फॉर गिविंग मी सो मच ऑफ लव एंड सो मच ऑफ हैप्पीनेस। सो गाइज, आई होप आप लोग इस ऐप पे जब भी ट्रेड करो, बहुत सेफ वे में ट्रेड करो, बहुत अच्छे से ट्रेड करना। अगर इस ऐप का आप लोगों को लिंक चाहिए तो मेरे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, वहाँ पे जाकर आप चेकआउट कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच। और फिलहाल अभी हम लोग जाकर हम लोग देखेंगे हमारे पॉम पॉम बिल्लो का रिस्टोरेशन कैसे हुआ है। सो वही चलते हैं, बिकॉज अब जैसे कि आप लोगों ने देखा, हम लोगों ने अच्छे पैसे कमाए तो रिस्टोरेशन भी अच्छा होगा एंड इस बार कुछ धमाकेदार होने वाला है। एंड मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, आज हम लोग यहाँ से जाने वाले हैं पहले रिस्टोरेशन के लिए। रिस्टोरेशन के बाद हम लोग जाएंगे आमिर के बर्थडे में। आमिर इज़ वन ऑफ द पर्सन जो कि मुझे हमेशा मिलता रहता है, बहुत छोटा लड़का है। सो आज उसका बर्थडे है एंड उसकी मम्मी से मेरी बात हुई थी, उसकी मम्मी ने मुझे बोला कि बेटा आज उसका बर्थडे है, सो यू कैन कम डाउन एज अ सरप्राइज फॉर हिम। सो हम लोगों ने सोचा कि ओके लेट्स गो एंड गिव हिम अ सरप्राइज। सो हम लोग जाएंगे एंड मचाएंगे। सो स्टे ट्यून एंड आई होप जब तक ये पॉम पॉम बिल्लो का रिस्टोरेशन होगा आप लोग हम लोगों के साथ हो। थैंक यू वेरी मच। सो चलते हैं एंड देखते हैं। ऑलराइट गाइस, सो ये देख सकते हो, गाड़ी रिस्टोर होने से पहले ऐसी कुछ कंडीशन में है। अभी फ़िलहाल हम लोग इसका रैप निकाल रहे हैं बिकॉज अब इस पर रैप नहीं रहेगा, अब इस पर कुछ और रहेगा। तो
फिलहाल आप गाड़ी की कंडीशन देख सकते हो, ऐसी कुछ सब कुछ टूटा फूटा है, टोटल लॉस। और इसको बनाने के बाद लेट्स सी ये कैसी दिखती है। सो भाई जी, इसका बोनट आप लोग देख सकते हो ऑलरेडी ये हिल रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे भी टूट चुका है काफ़ी हद तक। ये कंडीशन है। इस बार हम लोगों ने गाड़ी के साथ थोड़ा रफ बिहेवियर रखा, बिकॉज सब कुछ जाने वाला है, एंड जाने वाला है इसका मतलब आने वाला है। सो ऑलराइट, सो गाइस, दिस इज़ द फाइनल बाय बाय टू पॉम पॉम बिल्लो। ओके, इसके बाद आप लोगों को ये पॉम पॉम बिल्लो देखने नहीं मिलेगी। इसके बाद आप लोग जो देखोगे वो कुछ टोटली डिफरेंट, कुछ अलग, कुछ नया होगा। हमारी पॉम पॉम बिल्लो ऑलरेडी नए कपड़े पहन चुकी होगी। सो बाय बाय, थैंक यू, वी विल मिस यू, वी विल मिस यू। कल्पन में आ जाता तो उससे भी बात करके निकल जाता था, वो भी लेट हो गया था टशन में। ओके गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हो गाड़ी का काम चल रहा है। कुछ देर पहले मैं यहाँ पे खड़ा था, भाई ने बोला था स्टीयरिंग घुमाने के लिए। मैं स्टीयरिंग घुमाने के लिए अंदर मैंने गाड़ी का लॉक ओपन किया, चाबी लगाई, गाड़ी ऑन हो गई और फिर से मैंने डोर बंद कर दिया। जैसे कि आप लोगों ने मेरी लास्ट वीडियो में देखा था कि हम लोगों ने डोर लॉक कर दिया था, गाड़ी की कांच तोड़नी पड़ी थी जिस वजह से। सो अभी सेम दोबारा यही सीन हो गया है, मैंने गाड़ी का दरवाज़ा बंद कर दिया और गाड़ी लॉक हो गई। और अभी ये भाई इसाक भाई ट्राई कर रहे हैं, जो कि भाई ये है, ट्राई कर रहे हैं कि कैसे कैसे करके कांच ओपन करें और गाड़ी अनलॉक कर दें, क्योंकि गाड़ी की चाबी अंदर रह गई है। मेरी वजह से गाड़ी की चाबी अंदर रह गई है। ये यहाँ के कुछ मिनी फैम्ब्रो गाड़ी की चेंजेस देखने के लिए आया हुआ। अच्छा, बड़े भी है, मिनी ही है, कुछ बड़े भी है, कुछ छोटे भी है। सो ओके गाइस, सो फाइनली गाड़ी की कांच खुल गई, गाड़ी का दरवाज़ा खुल चुका है। इसाक भाई ने खोला है दरवाज़ा। ये गाड़ी भी इन्होंने चालू की थी न्यू मुंबई में, जब ये गाड़ी खड़ी थी तो ऑलरेडी गाड़ी वॉज डेड। और इसाक भाई वो बंदे हैं जिन्होंने इस गाड़ी में जान डाली एंड दोबारा ये लोग रिनोवेट कर रहे हैं।
ये बड़ा वाला उसको ड्राइवर देना था। लड़की आएगी। Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ayy, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hate applying my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it, my nigga, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a fuck what you rapping, you been a fake. गाड़ी की मेजर चेंजेस इस बंदे की वजह से हो रही है, ठीक है। पहले हम लोग गाड़ी को ओरिजिनल बनाने वाले थे, मगर इस बंदे ने बोला गाड़ी में कुछ मॉडिफिकेशन करो एंड गाड़ी को टाइप 3 बनाओ। और ये दानिश का बहुत बड़ा फैन भी है। अभी ना हंस रहा है ना मुस्कुरा रहा है। सो Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a ओके गाइस, सो फॉर अ चेंज ये है आमिर का गिफ्ट, जो कि मैं अभी आप लोगों को नहीं दिखाऊंगा, थोड़ी देर के बाद दिखाऊंगा। और ये पीछे आमिर है, जो कि आमिर के बर्थडे पे विश करने के लिए मेरे साथ जा रहा है सरप्राइजिंगली। तो हम लोग दोनों जा रहे हैं। तो वही तो गाइस, आज आमिर का बर्थडे है। ये बहुत बार मुझे मॉल से मिला है। सॉरी, गलत बंदा। गाइस, तो जेलस होने की जरूरत नहीं बहुत होता है।
गाइस, सो जैसे कि आप लोगों ने देखा, हम लोगों ने कार में काफ़ी सारे चेंजेस किए, चीर फाड़ की। उसके बाद हम लोग गए थे आमिर का बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए। उसके बाद हम लोग गए थे होली सेलिब्रेट करने के लिए। एंड कमिंग बैक टू पॉम बिल्लो। अभी आप लोग देख सकते हो पॉम बिल्लो काफ़ी हद तक चेंज हो चुकी है। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो रैप्स निकल चुके हैं गाड़ी के ऊपर से। एंड ये जो थी वोल्क्सवैगन वेंटो टाइप 1 थी, अभी हम लोगों ने इसको अपग्रेड करके हम लोगों ने इसको टाइप 3 में कन्वर्ट करने की सोची है। तो आप लोग देख सकते हो बम्पर चेंज हो गया है और ये थोड़ा सा रैप बाकी है जो कि आज निकल जाएगा। ऊपर से भी रैप निकल चुका है। एंड बोनट भी चेंज होगा गाइस। बोनट हम लोगों ने चेंज किया था, मगर ये टाइप 1 का बोनट दोबारा हम लोगों ने गलती से डाल दिया। तो अब इसको फिर से हम लोग चेंज करके टाइप 3 का डालेंगे। हेडलाइट्स चेंज हो चुकी है। तो बाकी की काफ़ी सारी जो चेंजेस होगी, बाकी का जो फाइनल चेंज होगा ये आप लोगों को पार्ट 2 में देखने मिलेगा, बिकॉज ये पार्ट 1 है और पार्ट 2 आप लोगों को देखने मिलेगा 16 मार्च के बाद। सो वही Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ayy, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hate plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding niggas out of line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it, my nigga, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a fuck what you rapping, you been a fake. I'm everything that they ain't, it can't be, it won't be. Wanna see me fall, I can't go, I won't leave. Coming from the block with plain clothes and police. So guys, I hope you guys enjoyed this video. If you guys did, make sure to subscribe my YouTube channel. I will see you guys in the next video. You will stay sexy baby. And अगर तुमने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो तुम लोग कर क्या रहे हो dude? जाओ नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है, उस पे के मारो, प्रेस करो, मुक्का मारो, इजी से मारो, किससे ही मारो, बट सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। और अगर तुम लोग फैम्ब्रुह आर्मी ज्वाइन किया तुम लोग कर क्या रहे हो dude? जाओ जाके सब्सक्राइब करो। So he